सिरप कांड में अभी भी लगातार एक्शन देखने के लिए मिल रहा है, क्योंकि औषधि विभाग लगातार छापेमार कार्रवाई कर रहा है। परासिया के 3 दवा विक्रेताओं के लाइसेंसों को यहां पर रद्द कर दिया गया है। परासिया ही वो जगह है जहां पर जहरीले कफ सिरप की वजह से सबसे ज्यादा मासूमों की मौत हुई थी। अब दवा दुकानों पर कार्रवाई के बाद सरकारी आदेश को चस्पा भी कर दिया। ये जो तस्वीरें देख रहे हैं ना, ये वही तस्वीरें हैं जहां पर सरकारी आदेश को चस्पा किया गया है। भारी अनियमितताएं, लापरवाही बरतने वाले इन 3 मेडिकल दुकानों को भी सील, न केवल सील किया गया, बल्कि इनके जो लाइसेंस है उसको भी निरस्त कर दिया।